ओके। आप जो है 30 तारीख को लेकर के गए थे ना, तो खत्म हो गया होगा। आज भी आपकी 15 हो गई। इतने दिन में जैसे 30 तारीख को आप लेकर के गए थे, तो अभी कितनी बार खांसी जुकाम वगैरह वाली दिक्कत रही उसको? एक बार बीच में वो एपिसोड Okay. ऐसा ज्यादा नहीं था, बहुत ज्यादा, जैसे कि जब बहुत तेज बारिश आई थी जाते हैं तो उस टाइम पे मुझे थोड़ा बहुत लगा, तो नॉर्मल था क्योंकि दवाई दे रही थी, तो मुझे कुछ बड़ा नहीं। वो एक बार स्नीज किया या फिर एक बार खांसी वासी किया तो ठीक हो गया हल्का। वहाँ रात को इनफैक्ट नाक बंद हो गई थी, कह रही हूँ मैं, तो वो ठीक हो गई। अगर जो सुबह में दवाइयाँ दे रही हूँ, दवाई तो मैं रेगुलर दे रही हूँ, तो मेरे को दोबारा कुछ भी करने की जरूरत नहीं थी, इज नॉर्मल। कोई एलोपैथी मेडिसिन? नथिंग, मैं कुछ एलोपैथी दे ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अब खा पी भी पा रहे, जैसे पहले जो रिस्ट्रिक्ट कर रखा मैं सारा देती दही दे रही हूँ, दही। ओह वेरी गुड। हाँ, बिकॉज़ आई नो ना वो जो फोबिया है, वो एक जो डर था वो खत्म हुआ अभी कि पहले